कांटा खींचेगा ना वो वाला वो मिट्टी उड़ा रहा है। खींच दिया अब्दुल्ला चल पड़ी। पता है मैंने कहा था ना कांटा खींचेगा नीचे उतरेगी। हाँ सिग्नल डाउन होने वाला है ये वो वाला मारता क्यों है? आरजी है आरजी खींच दिया मैंने बलोचिस्तान से आगे से वो वाला भी होगा अपना कोई आ जाता हां ज्यादा ही करीब आएगी है। ब्रेके मार रहा है यार, ऐसा लग रहा है ब्रेके मार रहा है। वो देख कितनी साउंड दे रही टट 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 टट। अब्दुल्ला इसके बाद वो चल पड़ेगी हम वहां जाएंगे। अच्छा ठीक है। इतनी स्पीड में स्लो है यार बहुत स्पीड। कोई बंदा चढ़ सकता है ट्रेन की इतनी स्पीड है। यार्ड में जाएगा है ना इंजन पे जो कि एक्सपर्ट होगा। 4 लाइटें ऊपर, दो वाइट कलर की लाइटें, 4 में येलो कलर की लोड है ना। ये ना सुपर पार्सल है। हाँ सुपर पार्सल लग रही है। सुपर पार्सल है ये। इतने से डब्बे हैं ये लोग बच्चों ने। हाँ ये लिखा पार्सल है। अब्दुल्ला RGE-24 है सही बता रहा हूं, नीचे उतरेगी ये। ओ यार ना छोटा डब्बा है। ट्रेन की वीडियो
वापस कर देगा वो इतना दूर रहा है, वो देखो इंजन। वो रहा इंजन। वो रहा। ब्रेक लगानी थी ना, ये आवाज आई थी जी। चलो 6 में चले। अब वो चलेगी।